हाय फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं सभी नए व्यूअर से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि गवर्नमेंट जॉब से नोटिफिकेशन और करंट अफेयर की वीडियो, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आपको हमारे वीडियो के थ्रू मिलते रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय DMRC, NMRC, LMRC में काफ़ी वैकेंसी है। उसी तरह मुंबई मेट्रो रेल कॉरपोरेशन में भी वैकेंसी आई हुई है। तो मैं अभी आपको ये बताने जा रहा हूँ कि मुंबई मेट्रो रेल कॉरपोरेशन में जो वैकेंसी आई हुई है वो कौन सी पोस्ट के लिए आई हुई है और क्या उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, और इसी रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। और अगर आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट भी करें। महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉरपोरेशन में जो वैकेंसी आई हुई है वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में है और एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए है, जिसमें से जो पोस्ट है वो मैं उसके बारे में बताता हूँ। तो जो पोस्ट है डिप्टी मैनेजर की आई हुई है, असिस्टेंट मैनेजर की आई हुई है, अकाउंट असिस्टेंट की आई हुई है और इसमें एक है ऑफिस असिस्टेंट। ये 4 जो पोस्ट है आई हुई है, जिसमें सबसे पहले मैं बात करूंगा डिप्टी जनरल मैनेजर की। तो डिप्टी जनरल मैनेजर की जो पोस्ट है उसमें 8 साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। और इसमें CA कैंडिडेट जो है डिप्टी मैनेजर पोस्ट के लिए फिलअप कर सकते हैं। देन नेक्स्ट हम बात करें असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस के लिए, तो इसमें भी CA चाहिए। मिनिमम 2 साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर है, किसी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में 2 साल का मिनिमम एक्सपीरियंस होना चाहिए। देन हम बात करते हैं अकाउंट असिस्टेंट की। अकाउंट असिस्टेंट के लिए कॉमर्स के कैंडिडेट जो ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं और मिनिमम उनके पास जो है 1 साल का अकाउंट में एक्सपीरियंस होना चाहिए फाइनेंस डिपार्टमेंट में। देन हम बात करते हैं ऑफिस असिस्टेंट की। तो ऑफिस असिस्टेंट के लिए जो चाहिए वो ग्रेजुएट विथ मिनिमम 2 ईयर फुल टाइम MBA कैंडिडेट जो है इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जो नंबर ऑफ पोस्ट है इसकी 3 है। देन मैं बात करूंगा सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो जो इसका सिलेक्शन प्रोसीजर आप यहाँ वीडियो पॉज करके आराम से देख सकते हैं, लेकिन बेसिक में जो इसमें मोटा मोटा लिखा हुआ है वो है कि आपका जो है पर्सनल इंटरव्यू होगा, देन मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और मेडिकल एग्जामिनेशन भी दे रखा है इसमें। आप महा मेट्रो वेबसाइट पे जाके सारी चीज़ें देख सकते हैं। देन इसमें ये दिया हुआ है कि इस फॉर्म को कैसे फ़िलअप करना है। फ़िलअप करने के लिए आप जो है ये ऑफलाइन मोड है, जिसमें आपको कुछ इस तरह का फॉर्म को फिलअप करके ये जो एड्रेस दिया हुआ है इस एड्रेस में आपको सेंड करना है, जिसमें नेम ऑफ पोस्ट, पोस्ट कोड और कैटेगरी आपको लिखना है। देन मैं आपको फॉर्म दिखा देता हूँ किस तरह का फॉर्म है। तो फॉर्म कुछ इस तरह का है। ये फॉर्म को आपको डाउनलोड करके इसमें जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है आपको उसको फिलअप करके दिया गया एड्रेस जो मैंने अभी आपको दिखाया उस एड्रेस में आप जो है इस फॉर्म को सेंड करेंगे। अगर आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप हमें कमेंट करेंगे, हम आपको वहाँ से रिप्लाई करेंगे। सो ये जो महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉरपोरेशन में जो वैकेंसी थी ये जो है पूरी तरह एक्सपीरियंस कैंडिडेट के लिए है और जनरली जो है ग्रेजुएट विथ MBA और CA कैंडिडेट, कॉमर्स कैंडिडेट के लिए फॉर्म है। और ये जो फॉर्म है इसमें मेरे ख्याल से कोई फ़ी नहीं है, बस आपको भेजने का जो भी है वो पैसे लगेंगे। सो फ्रेंड, ये थी महाराष्ट्र मेट्रो रेल कॉरपोरेशन में आई हुई वैकेंसी। इसी तरह का कोई गवर्नमेंट वैकेंसी आती है तो सबसे पहले आपको हमारे चैनल के थ्रू इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सो कीप वॉचिंग आवर चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग।